शायर बना खुद की कीमत तुझे बिकना है बाजार में, ए शायर बना खुद की कीमत तुझे बिकना है बाजार में, खुशी नहीं गम भर अल्फाज में तभी छपेगा तू कल अखबार में। सुने ट्रंप आ रहे हैं इंडिया में, तो उनके लिए भी लिखा है, सुना है कहीं तो दीवारें चिनवाई जा रही है, सुना है कहीं तो दीवारें चिनवाई जा रही है, इतना खौफ किसकी आवाजें दबाई जा रही है, जिसको देखो उस पर सियासी रंग चढ़ा है, बस्ती जली शहर जले अब इंसानियत जलाई जा रही है। अब तो हर मंजर बेजान लगता है, अब तो हर मंजर बेजान लगता है, अब वो खंजर अरमान लगता है, सोचा ना था हाले जिंदगी ऐसा होगा, मुझको भीतर मेरे सब शमशान लगता है। और आखिरी में ये कोई कविता नहीं है, कोई प्रॉपर कहानी नहीं है, बस कुछ ख्याल है जो मैंने मेरे दोस्त के लिए लिखे थे, हालांकि वो दोस्त नहीं रहा। उसने बड़े ही आराम से मेरे कंधों पर हाथ रखकर बोल दिया था, गर्लफ्रेंड से कौन शादी करता है दोस्त। ये सुनते ही मेरे शांत चित पर एक बर्क गिरी, एक वहशतपन का नमूना मेरे सामने था। जैसे ही बात मेरे जहन में गिरी, मेरे हल्के हल्के हाथ लगे थे कांपने, चाय का गिलास था मेरे हाथ में जिसकी तपिश मुझे महसूस ही नहीं हुई, खामोशी लबों को सील गई और खुद को ही होने लगी शर्मिंदगी, क्या ये है मेरा दोस्त। वैसे तो बड़े चौड़े होकर मिलवाते हो ना भाई ये मेरी बंदी, तो फिर शादी करने में क्या शर्मिंदगी। जब तुझे उसके साथ इश्क नहीं तो उसके साथ क्यों है दोस्त, तू इतना बर्बाद क्यों है, रोब से गिनवाता है ना भाई ये मेरी एक्स वो मेरी एक्स, अरे जरा सच बता उसके साथ होने का तेरा मुद्दा क्या था, मालूम है मुझे सिर्फ सेक्स। लिव इन में रहते हो हम सफर होने का वादा कर हम बिस्तर हो जाते हो, मैंने उसे पटाया या वो मुझसे पट गई, तुम्हारी जुबा बड़ी जाहिल है दोस्त। तूने उसमें ऐसा क्या देखा जो उसे पाने के लिए पहले सब कुछ एक किया, जब वो तेरे गले की फांस बनी उसे फेंक दिया, जरा सच बता क्या देखा, कूलों का उभरा हिस्सा कसी छाती या गोरा जिस्म। फिर तूने दिल लगी को इश्क का नाम दिया और उसके बदन को बेलिबास किया, अगर तुझे उससे इश्क होता तो तू उसका लिबास होता मेरे दोस्त, तू जब अपने नापाक इरादों से उसकी जवानी छू रहा होगा तुझे महसूस भी नहीं हुआ होगा, उसके जिस्म के भीतर एक रूह है, तुम्हारे लिए उसका शरीर सिर्फ एक गरम गोश्त था जिसे आगोश में लेते हुए तूने अपनी हवस को मौज दिलाते हुए उसकी बदन की गर्माहट को होठों से चूस कर उसके कमर पर हाथ जकड़ कर उसके शरीर को सिर्फ एक ठंडे गोश में तब्दील कर दिया। शायद वो ही तुम्हारे स्पर्श को समझ नहीं पाई कि ये इश्क की गर्माहट नहीं हवस की बुझावट है, तूने उसका जिस्म मैला किया तूने ठीक नहीं किया, तू खेला उसके जज्बातों से तूने ठीक नहीं किया, हवस से तूने इश्क को बेपर्दा किया तूने ठीक नहीं किया मेरे दोस्त, तूने ठीक नहीं किया मेरे दोस्त, तू मेरे दोस्ती के भी काबिल नहीं है, फिर मैं तुम्हें दोस्त क्यों बुला रहा हूँ मेरे दोस्त, तूने ठीक नहीं किया मेरे दोस्त। और ये आखिरी शेर है, खाक मेरे सपने राख मेरे वजूद, खाक मेरे सपने राख मेरे वजूद, जिंदा लाश हूँ कुछ नहीं होता महसूस, मेरे शरीर को अब कब्र की तलाश है, मेरे शरीर को अब कब्र की तलाश है, ऐ दोस्त तैयार कर मेरे नाप का ताबूत।